नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? होप सो सब अच्छे होंगे। चलिए आज का अमेज़न क्विज़ देखते हैं क्या है। अमेज़न ऐप में गए और ये स्क्रॉल डाउन किया मैंने और यहाँ पे देखिए क्विज़ दिखाई दे रहा है। आज का जो क्विज़ है वो है बोस साउंड टच स्पीकर के लिए है, तो चलिए खेलते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, उसका आंसर है जनता कर्फ्यू थर्ड। सेकेंड क्वेश्चन का आंसर है आपका पेरिस मतलब पहला। तीसरा क्वेश्चन का आंसर है सार्क मतलब सेकेंड। चौथा क्वेश्चन का आंसर है सेकेंड। और लास्ट पांचवें क्वेश्चन का आंसर है आपका यूके, लास्ट फोर्थ। तो ये हमने सभी क्वेश्चनों का आंसर दे दिया और इसका जो रिजल्ट अनाउंस होगा वो होगा 30 अप्रैल को। दोस्तों ये क्विज़ 12 बजे तक ही रहता है, दोपहर 12 बजे तक ही रहता है, तो प्लीज़ इसे 12 बजे पहले खेलने का प्रयास करें। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट भी करिएगा। सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा। थैंक यू।